सो वेलकम टू द अनबॉक्सिंग। ये है मेरा पूमा का क्लासिक आईडीपी रनिंग शू। सो लेट्स सी, ये है बिल एंड तो ये मैंने आजियो से मंगाया। एक्चुअली उसमें सेल शुरू था। तो लेट्स सी कैसा है ये शू। काफ़ी लाइट वेट है, पूमा की ब्रांडिंग भी है। सो लेट्स सी इसका प्राइस क्या है। प्राइस जो है मैंने पे किया है दैट इज़ 1626 रुपीज़। एक्चुअली इसका ओरिजिनल प्राइस शायद 2200 कुछ है, बट आजियो पे सेल शुरू था तो ये मुझे 1626 में मिला। ओके।